स्टॉप। हाउ टू रिड्यूस स्नोरिंग। अगर आप स्नोर करते हैं तो आप पीसफुली सो रहे हैं, बट आपकी फैमिली मेंबर्स, आई डोंट थिंक सो। आई स्नोर अ लॉट टू, सो लेट्स फिगर आउट हाउ टू रिड्यूस इट। एक चीज जो काफी इफेक्टिव है वो है अपनी स्लीपिंग पोजिशंस। अगर आप अपने बैक पर सो रहे हैं ऐसे, तो फिर आप सबसे लाउडेस्ट स्नोर कर रहे हैं, पर अगर आप अपने साइड में करें तो काफी रिड्यूस हो जाता है। नेक्स्ट 3 फैक्टर काफी कॉमन है। फर्स्ट इज अल्कोहल। अगर आप अल्कोहल कंज्यूम कर कर सोने जा रहे हैं तो फिर आपकी स्नोर्स काफी लाउड होते हैं। सो ट्राई एंड कंज्यूम योर अल्कोहल 3 से 4 घंटे पहले। नेक्स्ट इज स्मोकिंग। स्मोकिंग इज ऑल्सो वेरी बिग फैक्टर फॉर स्नोरिंग। अगर आप उसको क्विट करेंगे तो स्नोरिंग कम हो जाएगी। एंड द थर्ड फैक्टर इज वेट। सो आपको अगर स्नोरिंग कम करना है तो अपना वेट भी कम करना पड़ेगा। एंड लास्ट एंड वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग्स, अपने स्लीप साइकिल को कंसिस्टेंट रखें। For more such info, follow LCX.